Recording is started. Okay. Rizwan, do the thing. Oh no, not that. Welcome to TPR Pod episode number 65. Aaj hamare saath special guest Irfan Juneja for the 10th time on TPR Pod. You know, we've been interviewing up and coming YouTube stars, so Irfan ki bari aayegi finally. Thank you very much. Our special guests maujood hain Ali Abbasi aur Sarkhel aur Rizwan on Irfan Juneja's podcast. And we have a lot of fan questions that we have to go through. Yeah. And we're recording. We'll talk about other stuff too. Hanji. An important thing to say is if you're watching the video and the audio and the video is not aligned. Fire alarm, don't worry. Can you mute your mic? So. Sahil, bro, kapde pehen lo, bahut garmi ho gayi. So that alarm signifies ke agar video aur audio ke beech mein aapko lag dikh raha hai, that's because we're using a new recording setup. That's because that's people's personal problem. Like, fuck that. Aapki aankhein kharab hai. Aap tez blink kare, sahi ho jayega. But no, we're using a new thing because I could not stand Skype ki shit tareen recording quality jo ke pichle 3-4 episodes mein Momina aur Shahzad and Zeeshan Parvez in sab ke interviews mein aapko dikhi hogi. So this is a new setup. We'll figure out the audio, but I think iski video is much better. Okay, so Irfan saab, thank you very much for coming. How are you doing? How's coronavirus? Ramzan kaisa chal raha hai? Sab batao. Sab acha chal raha hai. Sab acha chal raha hai. Bas corona ka kuch pata nahi kaisa chal raha hai. Lekin baaki in my personal life, everything is perfect. Alhamdulillah. Bahut shukriya aapka aane ka. As always, हमारा 6 महीने का हमें डॉक्टर ने बताया था कि हर 6 महीने बाद इरफान जुनेजा से बात कर लिया करें. तो अब हम जरा 1-2 महीने लेट हैं, लेकिन उस वक्त आई थिंक इट वर्कड आउट बिकॉज देर आर सम न्यू थिंग्स दैट हैव हैपेंड इन योर लाइफ. बेसिकली जब तुम बायोग्राफी लिखोगे ना, तो बस ये 5-6 एपिसोड्स भेज देना उनको और वो पूरी एक ट्रेल जो है तुम्हारे करियर की इसमें शामिल हो जाएगी. But yeah, man, you did some new shit. You've been gone from your main channel kuch arse se, and ab ek dusra channel bhi aa gaya hai. And ab aista aista acha video podcast, by the way. This is your first video podcast with all three of us. But yeah, acha, so everything is going well in terms of your career, soch, zehni, you know, balance, all of that. Everything's good. अभी तक तो मुझे यही फील हो रहा है कि everything is good. I think कुछ टाइम जो मैंने इंटरनेट से और यूट्यूब से दूर गुजारा, it really helped. क्योंकि मुझे हर प्लेटफॉर्म हर कैपेसिटी में बहुत टॉक्सिक लगने लगा था. तो नाउ इट डजंट रियली फील लाइक दैट एनीमोर. अभी बिल्कुल लग रहा है कि आप बस वाकई जैसे आप कह रहे थे कि आप 15 मिनट पहले सो के उठे हैं. बिल्कुल पता चल रहा है. Q&A की हमने एक गलती की थी कि हमने इंस्टाग्राम पे लोगों से हमने कहा था कि अगर आपको सवालात भेजने हैं तो आप भेजें सवालात, और इतने रिस्पांस मेरे ख्याल है क्यूमुलेटिवली हमारे इंस्टाग्राम पे कभी नहीं आया होगा जितना उस 2-3 घंटे में आ गया था. सरखेल, आई एम अ बिट नर्वस. मैंने भी गलती की थी. आर यू मूविंग? मैंने गलती ये की थी कि मैंने शेयर कर दी थी वो अपनी स्टोरी पे. आई थिंक देखो चॉइस नहीं थी, क्योंकि अगर तुम शेयर ना करते तो शायद हमारे पास 3 सवाल आते, लेकिन तुमने शेयर कर दी तो वो कोई 300 आ गए. वी विल कम टू दोस. इसने खुद भी एक क्यू एंड ए अभी रिलीज किया ना. हां, इट्स जस्ट क्यूरियस. I was just watching that video. It's all for engagement, bro. It's all for engagement. I was just watching that video. Yeah.
के टू मेक श्योर के यू नो वर नॉट गोना आस्क द सेम क्वेश्चंस दैट इज ऑलरेडी आंसर्ड. सम ऑफ द सेम पीपल हैव सेंट द सेम क्वेश्चंस टू बोथ. लाइक द गाय हु इज आस्किंग फ्यूचर ऑफ व्लॉगिंग, उसने हमें भी यही सवाल भेजा है ना. मतलब हाँ यार ये बड़ा अच्छा सवाल है, ये हम पूछेंगे. अब हमने अच्छा तो देर आर अ फ्यू थिंग्स दैट आई सेंट यू एज एन एजेंडा. तो आई थिंक द फर्स्ट द बिगेस्ट डील दैट वी कैन टॉक अबाउट फर्स्टली इन टर्म्स ऑफ योर करियर इज दैट यू स्टार्टेड अ सेकेंड चैनल. अब तो कुछ टाइम हो गया, महीना डेढ़ हो गया. आफ्टर हाउ लॉन्ग आफ्टर पहला चैनल से हायटिस कितने अरसे के लिए था बिफोर यू स्टार्टेड द सेकेंड चैनल? Like how long were you off YouTube? I think मैंने February में किसी time पे I think early February में मैंने वो बोला था कि मुझे नहीं करनी vlogging. और उसके बाद I started this on first Ramzan, the second channel. अच्छा. And it's been 22 days. Wow. Yeah. Pretty very recent. Yeah. Ramadan miracle. अच्छा तो and how has अच्छा what is it's good to हो सकता है कुछ लोग हों जिनको ना पता हो इस सेकंड चैनल का. आई वुड बी सरप्राइज कि किसी को हमारा पता है और इस सेकंड चैनल का नहीं पता, बट चलो हो सकता है कुछ लोग हों. तो फॉर दोज पीपल ज़रा आप बताएं ये आपने सेकंड चैनल शुरू किया है, ये इस पे क्या आप डालेंगे, किस तरह की चीज़ें डालेंगे और हाउ इज़ इट डिफरेंट फ्रॉम द फर्स्ट चैनल? यू प्रॉब्ली बीन आस्क्ड दिस क्वेश्चन मेनी टाइम्स लेकिन ही आंसर्ड इट. हाँ आई थिंक सेकंड चैनल का सारा पॉइंट ये है कि मुझे जब मैंने YouTube स्टार्ट किया था तो माय मॉडल वाज क्वाइट डिफरेंट. उसके बाद मुझे हर वीडियो में काफ़ी टाइम लगने लगा, अपलोड फ्रीक्वेंसी काफ़ी इफेक्ट होने लगी एंड दिस इज द मॉडल दैट YouTube डजंट फेवर. उनको ये नहीं चाहिए ऐसे क्रिएटर्स, उनको फ्रीक्वेंट अपलोड वाले चाहिए और वॉच टाइम चाहिए, ये सारी चीज़ें चाहिए. दे डोंट रियली वैल्यू क्वालिटी एज मच जैसे कोई अगर पेट्रियन कर रहा हो या कोई और कर रहा हो. तो इस सेकेंड चैनल का फिलहाल इट कैन चेंज इन द फ्यूचर. फिलहाल पॉइंट ये है कि एनी वीडियो दैट टेक्स मोर देन अ डे टू प्रोड्यूस वो इस चैनल पे नहीं जाएगी. अच्छा तो एनीथिंग दैट आई कैन मेक विद इन 24 आवर्स ये चैनल उसके लिए. अच्छा सो इट्स फॉर मोर कैजुअल मोर फ्रीक्वेंट अपलोड्स ताकि YouTube एल्गोरिथम में कंटेंट क्रिएशन चलती रहे. YouTube एल्गोरिथम भी और पीपल also wanted the same. People kept messaging ke we missed the old Irfan. The old Irfan just used to talk a lot more, simple shots, camera ke samne baithe hain, baat kar rahe hain. To jo audience, maine apne aap ko samjha diya ke bhai ye channel audience ka, aap chahiye aapko chahiye main bana dunga, bas pranks nahi bolna, dusra channel mujhe de do. Dusra channel mujhe apni marzi अपनी मर्जी से चलाने दो. जो मेरा मेन चैनल है उसके लिए बहुत मैंने सैक्रिफाइसेस किए हैं जिंदगी में, ये चैनल आपका है, जो बोलोगे मैं बना दूंगा. अच्छा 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 ओके. एंड आई गेस फिर इसमें सवाल ये बनता है कि फिलहाल चलो अच्छा फिलहाल लेट्स जस्ट टॉक अबाउट द सेकंड चैनल बिट मोर. तो फिलहाल मेजॉरिटी वीडियोज इस पे जो हैं दे आर गेमिंग वीडियोज और इसके अलावा तुमने एक तो Q&As या इस तरह के इरफान ऑन अ सोफा टॉकिंग अबाउट समथिंग ही वांट्स टू टॉक अबाउट किया है. इज दैट मतलब अभी तुम कह रहे हो कि जो भी ऑडियंस को चाहिए फिलहाल दिस इज द ऑडियंस फेवर वाला चैनल, बट इज दैट द सॉर्ट ऑफ वीडियोस जो कि तुमने सोची भी नहीं पहले से कि इस चैनल पे ये वीडियोस आएंगी, कुछ लोगों को ये चाहिए? मैंने सोचा तो नहीं था. मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि लॉकडाउन में क्या बनाऊं और लॉकडाउन में एक मसला ये हो रहा था मेरे साथ कि मेरे दिन एक दूसरे में मिक्स होना शुरू हो गए थे. मुझे समझ में नहीं आ रहा था दिन शुरू कब हो रहा है खत्म कब हो रहा है. सो दैट्स व्हाई आई स्टार्टेड दिस चैनल कि थोड़ा स्ट्रक्चर आ जाएगा लाइफ में. तो फिर आई स्टार्टेड मेकिंग वीडियोस. नाउ जब मैंने स्टार्ट किया था तब तो मेरे दिमाग में गेमिंग ही था क्योंकि मैं अपने कमरे से गेमिंग ही कर सकता था. लेकिन स्टार्ट करने के बाद आई एम गेटिंग अ लॉट मोर आइडियाज नाउ. आई वांट टू डू बुक रिव्यूज. I want to do sneaker reviews. अगर sneaker मेरे पास देखे करके या things like that. तो सारी चीजें. अच्छा जब हमने क्यों नहीं किया था? Sneaker reviews, bro. नहीं, fuck everything else, bro. मतलब sneaker reviews. Come on, I'm interested. जब हमने Q&A किया था ना तो उसमें कुछ ऐसे सवाल भी आए थे कि इरफान जुनेजो का favorite जूता and then is like जूते का size क्या? I was like हाँ शायद मजाक कर रहे हैं ये लोग, बट
नाउ दैट यू सेड कि तुम्हें स्नीकर यूज करने हो सकता है ऑडियंस को अंदाजा। हां बताओ तुम्हारा फेवरेट स्नीकर कौन सा है, मैं पूछ रहा हूं, मेरा सवाल है। मेरा अच्छा नहीं नहीं व्हाट स्नीकर्स डू यू ओन राइट नाउ? मेरे पास है वैंस के सिंपल स्लिप-ऑन्स चेकर्ड वंस, वो हैं दो, एक ब्लैक एंड व्हाइट है, एक ब्लैक और ग्रे है। एक है मेरे पास एडिडास का, मुझे नाम नहीं पता, बूस्ट कोई है वो, जो बहुत ही, जो अली चौधरी भी पहनता है, अल्ट्रा बूस्ट। नहीं अल्ट्रा बूस्ट नहीं, वो फेरेल। अरे फेरेल जो मैंने और तुमने दोनों ने पहने हुए थे व्हेन वी डिड द वीडियो पॉड। या ओह हां। और आई हैव ओनेटसुका टाइगर मेक्सिको 66 आई थिंक इज द मॉडल नेम। आई हैव टू ऑफ देम। चलो आई हैव नो फैमिलियरिटी विद एनी ऑफ दिस। हाँ यार मेरे पास एक भागने वाले हैं, एक ऑफिस वाले। So that's somehow, chalo, we know what the second channel is for, and wo, I guess also another thing that we should sort of have you repeat the answer for is ke pehla channel jab chhoda tha, to have you figured out or did you always know why you were leaving, like why you were taking the break? Nahin, at that point I was so confused ke mujhe bilkul bhi andaza nahi tha ke what do I do on YouTube. जो भी मैं कर रहा हूँ मतलब आई वाज मेकिंग वीडियोस एंड पीपल वर लाइकिंग देम, वही एंगेजमेंट भी वही व्यूज भी उतने, लेकिन आई वाज नॉट हैप्पी। तो एट दैट पॉइंट मुझे सबसे बेस्ट सॉल्यूशन ये लग रहा था कि जस्ट आई कैन जस्ट स्टेप अवे फॉर सम टाइम। लेकिन एक बात के बारे में मैं बहुत श्योर हो चुका था, काफी टाइम से मेरे दिमाग में चल रही थी कि आई डोंट वांट टू बी अ व्लॉगर फॉर द रेस्ट ऑफ माय लाइफ। मुझे जितना व्लॉगिंग से सीखना था सीख लिया, नाउ आई वांट टू ट्राई अदर थिंग्स व्हिच आर मोर चैलेंजिंग। तो मुझे आप रात को 10 बजे बोलेंगे, सुबह 6 बजे व्लॉग चाहिए, मैं आपको कुछ ना कुछ बना के दे दूंगा, जो कि मैं अपने सेकंड चैनल पे प्रूव करके दे रहा हूँ। मैं असर के बाद वीडियो बनाना शुरू करता हूँ, अफतारी के बाद वीडियो रेडी हो जाती है। और वाज देयर उस जमाने में इनिशियली जब हमारी कुछ बातें हो रही थी, तो तुम ये भी बता रहे थे कि ऑब्वियसली एवरी कॉन्वर्सेशन ऑन द इंटरनेट इज नाउ अबाउट मेंटल हेल्थ, बट उस वक्त तुम ये भी कह रहे थे कि बिकॉज ऑफ द फर्स्ट चैनल एंड ऑडियंस का रिस्पॉन्स, बट देन यू नॉट बीइंग इंटरेस्टेड इन द व्लॉगिंग वाले सिचुएशन, तुम्हें कुछ एंग्जाइटी वाइब्स भी हो रही थी। वॉज दैट अ थिंग दैट यू स्टिल कंसिडर, या वॉज इट जस्ट क्रिएटिव बोर्डम? आई थिंक मुझे जो सारे एंग्जाइटी रिलेटेड इशूज थे वो इससे थे कि We want to see your life, और उसका मैं ही जिम्मेदार हूँ क्योंकि मैं ही दिखाता था। But now I don't want to do that anymore क्योंकि मेरा चैनल इस जगह पे है कि मुझे comfortable feel नहीं होता। पहले जब कम लोग देख रहे थे तो I was very comfortable, किसी को फर्क नहीं पड़ता मैं कुछ भी बोलूँ। I have said a few controversial things जो अभी भी मेरे चैनल पे हैं और nobody noticed। लेकिन if I make the same mistake today तो बहुत सारे आर्टिकल्स और बहुत सारे ट्विटर पेड कैंपेन्स और हैशटैग और बहुत सारे ट्रोल फॉर्म्स एग्जिस्ट, तुम्हें नहीं पता ट्रोल फॉर्म्स एग्जिस्ट करते हैं। तो ओके, सो दैट्स व्हाई, दैट्स आल्सो पार्ट ऑफ द रीजन व्हाई यू लेफ्ट, बिकॉज़ यू थिंक इट वाज गेटिंग, इट वाज अ पर्सनल आउटलेट, बट इट आल्सो हैड गॉटन वेरी वेरी बिग, सो इट वाज सॉर्ट ऑफ मेकिंग यू अनकंफर्टेबल विद द लेवल ऑफ पर्सनल इनसाइट दैट यू वर गिविंग टू पीपल। Or his reaction. Yes. Also, I had started putting so much effort into my videos कि मैं enjoy नहीं कर पा रहा था वो। लेकिन एक तो आप video बनाते वक्त वो process होता है if you enjoying it or not. एक होता है कि when you put it out after putting in so much effort and hard work, and then people say कि we don't want just plain old simple Irfan who just vlogs his life. So that was putting a lot of pressure on me. Makes sense. तो फिर तुमने I guess उसका फिर एक natural solution ही यही है कि तुम दो outlets बना दो, एक for one specific fully Irfan creative high production value kind of content which is now what your main channel is perhaps going to be. Yeah. और दूसरा is अब जो ये वाला channel जिसमें तुमने बनाया which is more casual audience friendly fan request, ताकि जिसको जो चाहिए वो आराम से देख ले और you know they don't comment bomb you. Yes, and I have made this decision that I
नो मैटर वॉट हैपन्स मेजोरिटी ऑफ माई कॉन्टेंट विल नॉट बी ब्लॉक्ड, दैट्स वाई आई सेड आई क्विट. क्योंकि मतलब कोई दिन है जो आपको डॉक्यूमेंट करना है, यू कैन मे बी आई एम गेटिंग अ न्यू बाइक समडे या कुछ भी, लेकिन नॉर्मल मंडेन लाइफ जो मेरी है आई एम नॉट कंफर्टेबल इन शोइंग इट एनीमोर. अच्छा, तो इज इट दैट यू आर नॉट कंफर्टेबल शोइंग योर नॉर्मल लाइफ, सिर्फ इज दैट द ओनली इशू, या इट्स आल्सो द फैक्ट कि यू थिंक व्लॉगिंग एज अ क्रिएटिव मीडियम डज नॉट इंटरेस्ट यू? आई थिंक इट्स अ बिट ऑफ बोथ अच्छा. एक्चुअली, क्योंकि व्लॉगिंग जैसे मैंने आपको बताया कि इट्स नॉट एट ऑल अ चैलेंज. मैं कोई ऐसी चीज करूं जिसमें आई गेट टू ट्राई न्यू थिंग्स, मे बी आई एम रियली इंटरेस्टेड इन डूइंग टेक रिव्यूज, आई वांट टू डू वीडियो एसेज, आई वांट टू मेक स्टफ लाइक नर्ड राइटर, लेकिन उसके लिए मुझे ये सेपरेशन करना जरूरी है कि जो आपको जो स्टाइल पसंद है वो आप देख. डू यू थिंक इट्स गोइंग टू बी अ लॉट ऑफ एक्स्ट्रा वर्क जब तुम पहला अपना चैनल शुरू कर लोगे वापस से एंड यू स्टार्ट अपलोडिंग? अच्छा, इज द एम फॉर द फर्स्ट चैनल रेगुलर अपलोड्स, या वो रेगुलर अपलोड्स फर्स्ट चैनल पे से हट गई है एम? आई थिंक जो मेरा फर्स्ट चैनल है उसका जो रेगुलर अपलोड तो उधर पॉसिबल ही नहीं है, जो जिस तरह का मैं काम करना चाहता हूँ उस चैनल पे. तो सेकंड चैनल का मेन गोल इज कंसिस्टेंसी एंड रेगुलर अपलोड, जितने मैं कर सकता हूँ उतना. हाँ सेकंड फर्स्ट फर्स्ट चैनल का मेन गोल यही है कि मैं वो आई ट्राई टू पुट आउट क्वालिटी वर्क जिससे मैं मुझे लगे कि यार मैं बस एज अ क्रिएटर मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ कि आई एम ट्राइंग टू पुश माई लिमिट. आई थिंक आई हैव सीन अ लॉट ऑफ यूट्यूबर्स डू दिस, वो अपने सेकेंड चैनल पे बहुत कंसिस्टेंट रहते हैं, देन दे टेक अ ब्रेक अ वीक और टू, वो थोड़ी एक हाई प्रोडक्शन वीडियो बनाते हैं, देन दे कम बैक ऑन द सेकेंड चैनल. अच्छा, तो फिर द सेकेंड चैनल फिलहाल की परफॉर्मेंस दैट इज सेटिस्फाइंग योर एक्सपेक्टेशंस विद रिगार्ड्स टू व्हाट यू वांट टू अचीव, इज इट, हाउ इज योर फीलिंग अबाउट द सेकेंड चैनल ओवरऑल, व्यूज, सब्सक्राइबर्स, सब एक्सपीरियंस? People are really happy with the second channel. They love these casual videos जिसमें interact. उनको क्योंकि YouTube में उनको ये feeling आती है कि we are a community, this guy is talking, तो वो वाली चीज आती है. तो I am really happy with the growth as well. I did not imagine कि इतने not even it hasn't even been a month and it is at 120K. और बस मैं ये अब मैं इस चैनल पे ये एक सॉर्ट ऑफ मेरी एक एक्सपेरिमेंटेशन करने की लैब है. आई डोंट थिंक बिफोर, मतलब ऐसा नहीं कि कुछ भी उल्टा सीधा कर दूं, लेकिन मैं ज्यादा ओवर थिंकिंग वाले उसमें जाता ही नहीं हूँ. इफ आई गेट एन आइडिया, इफ आई थिंक कि ये मैं कम से कम टाइम में अच्छा एग्जीक्यूट कर सकता हूँ, आई विल डू इट. मेरा एक रीजन ये भी था अपने मेन चैनल से थोड़ा ब्रेक लेने का कि आई रियलाइज समथिंग कि आई हैव स्टार्टेड रिलाइंग वेरी हैविली ऑन ब्रांड्स फॉर माई चैनल सस्टेनेबिलिटी, एंड दैट वॉज इफेक्टिंग माई क्वालिटी ऑफ वर्क, एंड ऑल्सो कि आपकी जो सेटिस्फैक्शन होती है काम से दैट वॉज ऑल्सो गोइंग डाउन. एंड दैट आई रियलाइज आफ्टर वर्किंग, अभी मैंने मुझे 3 साल हो गए आई वर्क विद मल्टीपल ब्रांड. जो ब्रांड्स मुझे क्रिएटिव फ्रीडम देते हैं वो मैं उंगलियों पर गिन सकता हूँ. तो आई वॉन्टेड टू चेंज दिस मॉडल. नाउ Whenever I'll go back to the main channel, I'll focus on putting out digital products like presets, maybe set up a Patreon account. और ये जो second channel है, इस पे भी I might stream. And as you already know, मेरे बहुत सारे fans पाकिस्तान से बाहर हैं, इंडिया में भी हम आ रहे हैं, हम बस आ रहे हैं इस बात पे. हैं. And I really enjoy streaming as well. तो I want to change my revenue model also. I don't want to rely so heavily on the brand. What about Twitch? Twitch, Pakistan में है ही नहीं इतना, इंडिया में नहीं है. इंडिया is such a huge market, तो पाकिस्तान में तो अभी काफी टाइम है ट्विच में. पाकिस्तान में बहुत ही कम लोग देखते हैं ट्विच, ये भी मसला है. The thing is, gamers जो हैं mostly people do watch Twitch streams. It's just that your audience from your YouTube stream and your gaming stream is going to be different. So I'm sure you will still get an audience on Twitch. स्पीकिंग ऑफ फैंस इन इंडिया, तो कुछ अर्सा अब तो हो गया इस बात को, लेकिन आपने लाइव स्ट्रीम किया था
तो आपसे ज्यादा हम एक्साइटेड थे इस ओ बात पे. मतलब टोपी पहने भी नहीं है वरना हम हैट्स ऑफ कर देते, लेकिन आपकी लाइव स्ट्रीम में एक भारतीय इन्वेजन हुआ था जाकिर खान का. आप जरा टू वर्ड्स, इस तरह के सवाल भी बहुत आए थे. यू नो, इफ आई वाज कंफ्यूज्ड, अब किसकी बात कर रहे थे अभी इसमें. बट इस तरह के क्यू एंड ए में भी बहुत सवाल आए थे कि टू वर्ड्स फॉर दिस पर्सन, वन वर्ड फॉर दैट पर्सन. वो तो उन पर्सन की तो चले हम बात नहीं करते, लेकिन टू वर्ड्स फॉर जाकिर खान, मतलब उस तरह का एक्सपीरियंस के बारे में आपके क्या, अब नाउ दैट सम टाइम हैज पास्ड, हाउ इज दैट फॉर यू? अच्छा, गिव अ लिटिल ऑफ बैकग्राउंड आल्सो कि हुआ क्या था, व्हाट एम आई टॉकिंग अबाउट. अच्छा, मैं आपको बता दूं पूरी स्टोरी. सो एक दिन मैं Q&A कर रहा था, समबड़ी आस्क्ड मी के अगर आप इंडिया आए तो आप किससे मिलना चाहेंगे. आई टैग जाकिर खान इन दैट आंसर. तो उसके 3-4 दिन बाद जाकिर खान फॉलोड मी बैक ऑन इंस्टाग्राम. तो आई वाज रियली हैप्पी कि चलो मेरा पेज देखा होगा, ही लाइक माय वर्क, फॉलोड मी बैक. एंड देन आई वाज डूइंग अ लाइव स्ट्रीम ऑन इंस्टाग्राम सम वन डे, एंड कोई गेमिंग की बात ही हो रही थी. आई वाज आस्किंग द पीपल के मैं गेमिंग चैनल स्टार्ट कर रहा हूँ शायद, तो क्या करूँ ये वो. तो उसमें जाकिर खान का नीचे कमेंट आया कि पबजी और फीफा. तो पीपल सॉ दैट, आई आल्सो सॉ दैट, लेकिन मैं थोड़ा सख्ती सख्ती लेकिन अच्छा, आई वाज वाचिंग व्हेन दिस हैपेंड एंड आल्सो इन द प्लेबैक. तो जब कमेंट है ना जाकिर खान का, तो अब ऑब्वियसली इरफान ने पढ़ लिया है, लेकिन अब सख्ती भी दिखानी है. तो थोड़ी सी मुस्कुराहट है, फौरन कंट्रोल कर लिया ना, मतलब ज्यादा मुस्कुराना भी नहीं है. अच्छा, फिर नहीं, मैं अब एक बंदा ऐसी देख रहा है, उसने कमेंट कर दिया, अब उसको ये तो नहीं बोलेंगे नहीं नहीं आजो लाइव, आजो आजो लाइव पे आजो. तो भाई प्लीज, लोगों ने जब बोला तो मैंने रिस्क लिया. मैंने बोला कि जाकिर भाई अगर रिक्वेस्ट भेजेंगे तो मैं लाइव लेता हूँ. उन्होंने बोला, रिक्वेस्ट भेज दी. तो फिर मैंने उनको लाइव एक्सेप्ट किया और मेरे दिमाग में स्पीच तैयार थी, बिल्कुल रेडी पूरा पिच करने के लिए. यूट्यूब चैनल कोलैबोरेटेड विद MSK एंड ट्रैवल वीडियोस एंड यू लाइक इट, वॉच इट, ये वो. लेकिन फिर जो उन्होंने बोला कि सब कॉमेडियंस देखते हैं, दे रियली लाइक माय वर्क एंड ही इज लुकिंग फॉरवर्ड टू व्हाट एवर आई विल मेक. तो वो तो मुझे, दैट वाज ऑल द मोटिवेशन आई नीडेड. ब्रो, मतलब हमें देख के फुल इमोशनल, मुझे आंसू आ रहे हैं. हाँ, मेरे दिमाग में वही मीम थी, दिल रो रहा है मेरा, ये मेरा जुनेजा है. तो फिर बात वही आती है कि कब कब जा रहे हैं आप इंडिया, कब जा रहे हैं आप बता दें बस. अब तो फिर आप जा ही रहे हो दुबई. दुबई दुबई जाएंगे. मैं जब भी ये लॉकडाउन खुलेगा तो जाकिर खान का अगर कोई भी शो होगा दुबई में या लंदन में, तो आई वुड लव टू गो. और DM में फिर बात करूंगा मैं कि क्या मैं मिल सकता हूँ. आई थिंक ये जाकिर खान ने भी शायद शो किया था, मे बी इन ओमान या UAE. उमर अहमद वेंट टू इट एंड ही वाज सेइंग के लाइक बहुत लंबा शो था, एज इन 1.5-2 घंटे का टाइप का शो था. एंड ही वाज लाइक, ब्रो बंदा बस करता रहता है एंड ही इज सो चिल अबाउट इट और मेंटेन्स द लेवल ऑफ कॉमेडी और ऑडियंस कनेक्शन बहुत ही एफर्टलेसली. तो या मैन, जाकिर खान इज समवन वी आर ऑल लाइक ह्यूज ह्यूज फैंस ऑफ एंड बस हैट्स ऑफ हो गया ये तो. मुझे तो पता नहीं, शायद ये मैं कोई अच्छे काम कर रहा हूँ या क्या हो रहा है. मुझे पिछले मैं मेन चैनल पे बहुत ही कोई ज्यादा मेहनत कर रहा था और मैं खुश नहीं था. आई वाज वैलिडेशन भी आपको कभी कभी चाहिए होती है जिंदगी में, नहीं मिल रही. अभी कुछ पिछले कोई 1-2 महीने में जाकिर खान वाली चीज हुई, उसके बाद अनदर स्ट्रीमर फ्रॉम इंडिया टेक्स्टेड मी, उसके बाद कल की बात है एक ऑथर है बड़े फेमस, आई डोंट वांट अ नेम, वो भी इंडिया के ही है. वो बेस्ट ऑथर है, उनकी एक वेब सीरीज भी आई हुई है, ही मैसेज मी. अरुंधति रॉय? तो अच्छा, नो नहीं नहीं तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि यार चलो. अनुराग कश्यप थे, अनुराग कश्यप. And then I did not tell you something. I met Umar Anwar, the director, Kashmir ki album launch pe. So I went up to him and said, "Ke sir, main bahut bada fan hoon aapka." Unhone bola, "Are nahi sir, hum aapke fan hain. Bahut aala kaam kar rahe hain." Oh ho ho ho. Ye to banda aise hi keh deta hai murabbat mein. Haan.
एक दिन बिलाल और मैं और हम सब लोग गए थे उमर भाई के घर, और उस दिन उन्होंने मुझे बोला कि भाई तुम बोलो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें हर रिसोर्स मैं करके दूंगा, तुम बस ये बताओ कि तुम्हें बनाना क्या है, तुम्हें ऐसे छोड़ने तो नहीं दूंगा मैं। तो जब एक इतना कोई वेल स्टैब्लिश डायरेक्टर आपको घर पे बुला के ये बोलता है ना, तो दैट रियली गिव्स यू अ लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस, बस कि मुझे यही चाहिए था, इससे आगे मैं देख लूंगा खुद। तो बस ये यूनिवर्स इज कंस्पायरिंग। हाँ, जर्रा जर्रा। यस, दिस इज सो होलसम मैन। या दिस साउंड्स रियली, या इट्स वेरी, इट्स काइंड ऑफ लाइक सेकंड हैंड मोटिवेशन मेरे लिए भी और सब। दिस इज लाइक दैट एन एक्सटेंडेड एपिसोड ऑफ एसजीएन, सम गुड न्यूज़। हाँ, सम गुड न्यूज़। या मैन, लाइक I'm getting emotional, yeah. Yeah, bro, this is it's really really fucking good. Cool. Yeah, it's really nice. And I think it's also good at the next portion of my question about Zakir Khan wala jo discussion tha, and we're coming to the end of this recording session. Uske baad hum agla shuru karenge. But the next portion of that was going to be ke we recently spoke to Momina and we recently spoke to Shahzad. People who Well, not because they're not good at what they do, they're just very young. And as yeah. far as Pakistani YouTube is concerned, hum to bas Irfan Junaid ko jante hain. So, but then you have consistently talked about Momina and Shahzad aur is tarah ke log, whenever someone asks you who are other YouTubers to watch. And as far as you're concerned, matlab, what Casey Neistat perhaps was to you, you are to them. Even though yeah. वो भी केसी नाइस्टेट को देखते हैं एंड दे वॉच ऑल लाइक डेविड डोब्रेक एंड ऑल दीज पीपल, बट आई थिंक बिकॉज यू आर हियर एज इन हियर एज इन पाकिस्तान एंड योर पाकिस्तानी एंड देयर पाकिस्तानी रिलेटेबल, हाँ, तो यू आर दैट मच मोर ऑफ एन इंस्पिरेशन टू दीज पीपल. तो हाउ इज दिस समथिंग यू आर अवेयर ऑफ, एज इन के इज इट समथिंग दैट यू रियलाइज डे टू डे? हम आपका बैकग्राउंड ब्लर कर देंगे इफ यू वांट. तो आई एम हाइडिंग द सिगरेट डर के. अच्छा, तो हाँ, मुझे सवाल इस बात ये था का कि यू आर एन इंस्पिरेशन टू दीज पीपल, इज दिस समथिंग जिस बात का तुम्हें एहसास है, और जस्ट समथिंग यू ट्राई नॉट टू थिंक ऑफ टू मच कि कहीं इससे कोई एडिशनल रैंडम प्रेशर? एक तो सेलिब्रिटीज़म हो ही एंड यू आर फेमस एंड तुम अभी यहाँ गलत तरीके से छींक मार के उल्टे हाथ से साफ कर लोगे तो मैंगोबाज पे आर्टिकल आ जाएगा इसी मुस्लिम. यार मुझे एक बात करनी है, पहले तो ये आपका क्वेश्चन पे हम आते हैं, लेकिन मुझे एक बात करनी है बहुत ही जो आई वाज थिंकिंग ऑफ मेकिंग अ वीडियो ऑन इट बट देन आई थॉट कि सही नहीं हो शायद. तो आई विल आस्क यू, आई लेफ्ट ब्लॉगिंग, आई रेड एटलीस्ट 5 आर्टिकल्स ऑन इट. मैंने पता नहीं मेरी शादी हो गई, आई रेड 15 आर्टिकल्स ऑन इट. मैं पीएसएल पे नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मेरी शादी होने वाली, आई रेड 7 आर्टिकल्स ऑन इट. मैं कश्मीर पे वीडियो बना रहा हूँ, आई रेड 5 आर्टिकल्स. मैंने कश्मीर पे वीडियो नहीं बनाई, आई रेड 10 आर्टिकल्स. I did not see a single one article, Express Tribune, Irfan Junejo started a second channel. One article, Irfan Junejo collaborated या spoke to Zakir Khan. चलो चलो ये तो सही है, हम free में promotion नहीं देंगे किसी को. Irfan Junejo started a second channel and it got 100,000 subscribers in 14 days. Zero headline. तो ये क्यों नहीं है article material? Okay. वाकई हम न्यूज वालों से मीडिया मैंगोबाज सरखेल जरा फोन करो मैंगोबाज को. वो फोन नहीं उठाते मेरा अभी. दिस इज अ वेरी क्लासिक पुरानी डिस्कशन अबाउट नेगेटिविटी सेल्स मीडिया इजंट इट. या हां, लाइक नेगेटिविटी, बैड न्यूज, कटे हुए सर, बॉम्ब ब्लास्ट, इट्स ऑल बीटिंग्स. एंड आई गेस दिस इज पसंद, दिस इज़ द टैबलॉइड जर्नलिज्म वाली हरकतें फॉर विच ये डेली मिरर और सन और इस तरह के अखबार जो कि हु ओनली सेल कॉन्ट्रोवर्सी के मेगन मार्कल काली है तो रॉयल फैमिली हमारी ख़राब हो गई, इस तरह की बातें. वो 100 अच्छे काम कर ले वो कभी भी नहीं आएंगे, एक बुरा काम कर ले दैट्स गोना बी न्यूज़ फॉर एवर.
And all the news outlets mentioned, they aren't any different from tabloids. They're all tabloids. None of them is a credit. Yeah, they're tabloids pretending to be but newspapers. But then out of all of this, you get like an amazing platform like TPR Pod. People it's warm and it's on it, you don't have to plug it. लेकिन हाँ मैं YouTube चैनल जानता हूँ TPR Pod के नाम से. अच्छा ओके we're going to take a break so that I can segregate this recording file. Again, we're using this setup for the first time. तो hopefully ये जो हमने आधे घंटे का सोचा था 45 मिनट हो गए हैं. Hopefully ये एक फाइल बन के आ जाएगी. And then we'll come back to the inspiration of our discussion. ठीक है जी. Break. Viewers, ये ad जरूर देखना. Okay. I'm going to stop recording. So what we were talking about before the break with no ads, उसमें we were saying कि मोमिना और शहजाद and several other people, they consider you unka full sabse bada shahzad to keh diya tha peer irfan murshid shahzad se zyada takallufi bachcha hume aaj tak nahi mila but he's very nice he's a good kid. Yeah so how does it feel in this position, or is this just something you don't think about? Because aisa bhi hota hai, lot of celebrities are like acha theek hai, someone likes power ko inspire ho rahe, theek hai, that's not what I'm setting out to do. अगर हो गया तो अच्छा है, नहीं हुआ तो नहीं हुआ. सो आई एम नॉट गोना थिंक अबाउट बट बिकॉज यूट्यूब इज सो पर्सनल एंड यू नो देयर सो मच ऑडियंस इंटरेक्शन एंड इम्पैक्ट वगैरह, इज दिस समथिंग जैसे जैसे जो वक्त गुजरता आ रहा है एंड पीपल से दिस, इज दिस समथिंग जिसका एहसास तुम्हारे ऊपर बढ़ रहा है, या इज इट ऑल्सो जस्ट समथिंग दैट यू आर लाइक इट्स गुड दैट हैपेंस बट आई ट्राई नॉट टू थिंक अबाउट टू मच. आई ट्राई नॉट टू थिंक अबाउट इट क्योंकि फिर वही एक्स्ट्रा प्रेशर है. I'm really grateful कि ये सब हो रहा है, लेकिन ये सब हो रहा था when I was being myself. I was not thinking about it. I didn't even know कि शहजाद मोमिना दुनिया में exist करते हैं and they watch my channel. जब मुझे नहीं पता था इनका और इनके channels का, तो they started liking me when I didn't know about them and I was just myself without any pressure or inspiration वाली चीज और ये सब. तो मैं अगर वही सोच के करूँगा ना तो I think I'll be more comfortable in what I do. और फिर लोग अगर पसंद करेंगे तो वो मुझे मेरे लिए करेंगे. बट इफ आई कीप थिंकिंग अबाउट दिस इंस्पिरेशन वाली चीज तो फिर मैं शायद कहीं कहीं फेक भी करना शुरू कर दूं, कहीं कहीं मैं ज्यादा थोड़ा सेल्फ राइचियस हो जाऊं, तो प्रीची हो जाऊं, तो वो फिर मैं नहीं चाहता. सो देयर इज अ बिट ऑफ प्रेशर विद दिस सॉर्ट ऑफ आइडिया, लेकिन आई गेस व्हाट यू आर सेइंग इज द बेस्ट वे टू डील विद दैट प्रेशर इज टू नॉट फोकस ऑन इट. Varna you will not be yourself. ये सारे वो thinking patterns हैं जो बस आपका काम नहीं करने देती. If I can just focus on my work and keep trying to improve it, तो बाकी चीजें खुद sort out हो जाएंगी. Okay, that's fair enough. And a lot of people asked opinions about this vlogger, this content creator, this comedian. कॉन्ट्रोवर्सी ढूंढने के चक्कर में आई थिंक बहुत सारे लोगों ने ऐसे सवाल भेजे थे. दोज गाइज आर बिग क्रिएटर्स बट आई डोंट वॉन्ट टू आस्क अबाउट देम. बट हाउ अबाउट यू गिव लाइक अ रन डाउन ऑफ सम ऑफ द फेवरेट यूट्यूबर्स यू हैव करंटली, दो तीन इन्हीं तरह से, कुड बी मोमिना एंड शहजाद ऑल्सो, एंड वाई पीपल शुड चेक देयर कॉन्टेंट आउट अगर तुम देखते हो. ऑल्सो थिंक दैट यू माइट जस्ट नॉट बी वॉचिंग एवरीवन एल्स. ये दो तो हैं ही, शहजाद और मोमिना, लेकिन दो और ऐसे यूट्यूबर्स हैं जिनको मैंने रिसेंटली तो नहीं, कुछ टाइम पहले देखना शुरू किया है, लेकिन हमारी उन पे पहले बात नहीं हुई. तो एक है हया जामिन. ओके, शी मोमिना और हया जिस तरह के व्लॉग्स बनाती है ना, आई विश कि मैं उतना कैजुअल और कैंडिड रिलेटेबल वीडियो बना सकूं कभी. तो आई रियली लाइक बोथ ऑफ देयर स्टाइल्स, उनके काफी सिमिलर स्टाइल्स हैं. एंड देन देयर इज दिस एनिमेटर शेरम की स्केच बुक, आई रियली लाइक हिज वर्क. मैंने उससे बात भी की एक दो दफा एंड ही इज रियली पुट्स अ लॉट ऑफ एफर्ट इनटू हिज वीडियोस. तो ये दो हैं जो मैंने नए डिस्कवर किए. वेरी गुड. तो ठीक है, देखने वाले और सुनने वालों, आपने सवाल भेजे थे कि टू वर्ड्स फॉर दिस पर्सन, वन वर्ड फॉर दैट पर्सन. उन पर्संस की तो खैर है, आप इन लोगों को फॉलो करें जाके. एंड ऑल्सो डू यू थिंक ये मोमिना वाली बात, यू सेड अ फ्यू टाइम्स कि यू विश यू कुड बी एज जेन्युइन, ये मुझे अभी रैंडमली ख्याल आया.
Is it because, do you think it's because they're so young that they're so like chilled out and they've grown up with YouTube, and हम बड़े हैं तो we keep thinking about लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या कहेंगे, and we can't be as relaxed. Random सवाल अभी मुझे आया मे भी ये वजह है, लेकिन हर बंदा तो मुझे उनकी एज का ऐसा नहीं दिखता. है. उनकी एज के बहुत सारे बंदे, क्योंकि दे हैव ग्रोन अप वॉचिंग ऑल दीज पीपल, तो उनको वो एक फेक परसोना रखना और बड़ा कूल बनना भी बड़ा अच्छा लगता है. लेकिन ये दो मुझे ऐसे ब्लॉगर्स मिले हैं जो दे डोंट पुट इन एनी एक्स्ट्रा एफर्ट, दे आर वेरी एफर्टलेस विद देयर ब्लॉगिंग एंड इट इट लुक्स गुड. ओके. एंड देन नाउ आई थिंक 2017 के स्टार्ट में तुमने शुरू किया था ये पूरा चर्चा. एंड अब क्या हो गया? इट्स 2020. इट्स बीन अबाउट नियरली 3 and a half years. मैं सवाल ऐसा है कि जैसे तुम रिटायर हो रहे हो, बट कंसिडरिंग तुमने एक सॉफ्ट रिटायरमेंट अपने फर्स्ट चैनल से ली थी, वॉट डू यू एंड नाउ, बिकॉज यू माइट नॉट बी द बिगेस्ट यूट्यूबर इन पाकिस्तान, बट नंबर्स वाइज तो चलो यू आर अप देयर, बट इम्पैक्ट वाइज आई थिंक यू माइट बी मच बिगर देन सिर्फ नंबर्स की जो स्टोरी है. तो स्पीकिंग ऑफ इम्पैक्ट, देन वन ऑफ द क्वेश्चन आई टोल्ड यू अबाउट, कुछ पता नहीं तुमने सोचा नहीं सोचा, वॉट डू यू थिंक योर इम्पैक्ट हैज़ बिन ऑन पाकिस्तान का यूट्यूब सीन? माय इम्पैक्ट हैज बिन, आई डोंट नो ये मैं कितना करने में कामयाब हुआ हूँ, लेकिन मुझे जो लगता है वो ये है कि मैंने कभी ये पर्पसली कोशिश नहीं की थी ऐसा हो, लेकिन वो एक अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंस ये हो गया है कि पीपल एंड किड्स स्पेशली हैव नाउ स्टार्टेड थिंकिंग कि हमें जरूरत नहीं है अपनी जिंदगी में कॉम्प्रोमाइज करने की. अगर हमें कोई काम पसंद है और अगर हम वो करें तो हमें उसमें अनप्रेसिडेंटेड सक्सेस मिलेगी. हम दुनिया घूमेंगे, वील मेड आर फेवरेट फुटबॉलर, सेलिब्रिटीज, ये सारी चीजें, हमें बहुत एक्सक्लूसिव एक्सेस मिलेगा इवेंट्स का, मैचेस का. तो आई थिंक ये, क्योंकि ये सब चीज डॉक्यूमेंटेड है मेरे चैनल पे, पहले भी मैंने बहुत दफा बोला है, तो उनको लगता है कि दिस इज पॉसिबल, क्योंकि वो उसमें बिल्डअप भी है, उसमें कहीं कहीं फेलियर भी है कि यार वो नहीं हुआ प्रोजेक्ट, कहीं कहीं हो गया तो वो बहुत अच्छा हो गया. तो उनको एक पूरी जर्नी नजर आती है कि हाउ ही स्टार्टेड एंड वेयर ही इज, एंड वी कैन ऑल्सो डू इट. इफ ही कैन डू इट तो हम भी कर सकते हैं. ये है. I think it's a sort of, I guess, representation type वाला सीन ही है, because आपको आई गेस अमेरिका और वेस्टर्न यूट्यूबर्स तो दिखते ही होंगे इस तरह की क्रेजी चीज़ें करते हुए, बट पाकिस्तानी यूट्यूबर्स आई थिंक बाय एंड लार्ज हैव नॉट डन इस तरह की सुपर एक्सक्लूसिव अचीवमेंट्स लाइक यू हैव. ये एमिरेट्स वाला सीन वही वही सीन है ना कि आप, मुझे तो खुशी होगी लेकिन व्हाई आर यू हैप्पी कि आई स्पोक टू जाकिर खान. या ओ शिट, ओह वो बात घुमा दी. या दैट्स ट्रू, दैट्स सरखेल. नहीं नहीं इट्स ओके सरखेल. अरे अरे हु द हेल वाज दिस? वाज इट मी? व्हाट इज, वाजंट मी, वाजंट मी. तो या नो, द इम्पैक्ट थिंग आल्सो आई वाज आस्किंग बिकॉज़ व्हेन आई वाज टॉकिंग टू शहजाद, शहजाद अपनी तरफ से तो 2014-15 से कर रहा है, व्हेन ही वाज आई थिंक कोई 4.5 साल का था शहजाद उस वक्त से वो वीडियोस तो बना रहा है, बट एवरीथिंग ही वाज टॉकिंग अबाउट वाज इन टर्म्स ऑफ प्री इरफान जुनेजो एंड पोस्ट इरफान जुनेजो फेजेस, जैसे वो बिफोर क्राइस्ट और एनो डोमिनी वाला सिचुएशन जो होता है ना. तो वो वाला सीन था. Which made me think sort of, because I don't know if you are aware of the impact you've had on the industry overall. बेशक तुम्हें लोग पसंद करें ना करें, फॉलो करें ना करें, but I think it's a very different phase of content creation acceptance in Pakistan after your successes. तो इससे, चलो हमने ये बात तो कर ली, अगला सवाल इससे ये बनता है, नॉट जस्ट स्पेसिफिक टू योर ओन फ्यूचर प्लान्स, बट वन ऑफ द क्वेश्चन वॉज विद रिगार्ड्स टू द मेन थिंग दैट मेड यू फेमस, व्लॉगिंग, व्हिच यू हैव नाउ लेफ्ट एज अ फुल टाइम थिंग. बीच बीच में हो गया तो हो गया, बट इट्स नॉट योर मेन थिंग.
what do you think the future of YouTube and vlogging and content creation in Pakistan might be? Can be, chalo tum nahi keh sakte, but what do you think it might be? Roasts. Yeah. Chilgoze. I'll give you an example of the pressure I had with vlogs. अभी जो आपने मेरी और शहजाद की एग्जांपल में ये कोट किया बिफोर क्राइस्ट वाला, अगर ये मेरी पॉडकास्ट होती तो आई वुड हैव कट इट आउट, वरना फिर 3-4 आर्टिकल्स आ जाते. तो ये दिस इज द सॉर्ट ऑफ प्रेशर दैट आई वाज टॉकिंग अबाउट कि यू हैव टू वॉच योर एवरी सिंगल वर्ड. तो इससे बेहतर है कि आप रिजवान को क्या हो गया रिजवान. कमर में दर्द हो रही है यार. Oh no, late late के. अच्छा the pressure. नहीं नहीं मैं सुन रहा था. हाँ continue. बेटा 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 what was the last sentence we said? The future of Pakistani content creation, I think there's a lot of potential in podcast, gaming and video essays. Podcast ka to ek, I think corona times mein ek explosion hi ho gaya. I guess because everyone's staying at home and I think it's not unfair to say ke ye remote podcasting wala scene humne sort of popularize kiya hai to some extent. Invent. Guys, I have a question. Oh no. Teacher. Yeah. I'm not aware of this probably, but are there like really good, koi well-known Pakistani food bloggers like street food kar rahe ho and all that? Irfan ne ye karna tha. Yeah. Nahi, mujhe wo nahi karna tha. I just wanted to make one video. Lekin jitna mujhe pata hai, there's only one guy. He's from Bahawalnagar. His name is Rana Hamza Saif. Nice. And he only does food videos. Okay. So he's really good. I've met him a few times as well. So wo uski bhi ek bahut usko bhi aapko podcast pe lena chahiye. Aapko bahut insights milengi. Usne jo Karachi ke khane nikale hai na, being from Bahawalnagar and Lahore mein padta hai. Wo mujhe bhi nahi pata tha. So he's really good. So that's all good and well. I think we can move fan on. Fan questions. Yeah, we'll move on to the fan questions. Iske alawa, Q&A ke alawa aur ab tak jitni baatein hui hain uske alawa, koi aisi baat hai, this is now my standard format, koi aisi baat hai jo aap soch rahe the ki hum discuss karein ya aap khud batana chahte hain, ya can we move on to the fan questions? Main koi baat aisi hai nahi waise jo main chahun ki discuss ho, but one thing I do want to mention, क्योंकि मैं काफी टाइम बाद आया हूँ आपकी पॉडकास्ट पे, कि मेरे ब्लॉगिंग खत्म करने के बाद एंड लीविंग माय फर्स्ट चैनल फॉर सम टाइम, उसके बाद जो मुझे इमोशनल ईमेल्स आए हैं और जो स्टोरीज आई हैं, आई थिंक जो लोग कहते थे पहले कि मैं जहां भी हूँ मैं अपने फैंस की वजह से हूँ, वो मुझे प्रॉपर रियलाइजेशन हुई कि सपोर्ट क्या करती है. मेरे पास एक ईमेल रखी हुई है कि अभी कल परसों ही आई थी कि आप जो भी शो स्टार्ट कर दें, इट सेव्ड माय लाइफ. आई वाज अबाउट टू एंड माय लाइफ बट देन आई स्टार्टेड वाचिंग इट एंड आई डिड नॉट एंड माय लाइफ. सो आई गॉट अ लॉट ऑफ ईमेल्स लाइक दिस, स्पेशली कोरोना टाइम्स में डिप्रेशन और स्ट्रेस काफी बढ़ गई थी, तो लोगों को एहसास हुआ कि ये हमारी जिंदगी में काफी वैल्यू रखती हैं चीजें, तो बहुत इमोशनल ईमेल्स आई हैं एंड दैट really helped me to come back on YouTube and to not give it up permanently. Wow. 3 guna zyada aayenge ab. Sir, please, hamare ghar aa jaao khane pe. Theek hai. That is great. And we'll come back to follow your career 6 months from now. But for now, an important segment of this podcast obviously is आप जा सकते हैं. We got a lot of questions and उसमें से मैंने बहुत सारे कटा दिए,
बिकॉज मर्जी मेरी एंड वी केप्ट सम दैट वर रेलेवेंट एंड सम दैट वर फनी. One guy is talking, one guy, Ali Shamim, who also has a podcast, he is wanted to ask, talk about his apps that he made before YouTube. Did you make apps before YouTube? Did you design their setup? I only designed the interface. और उसमें से कोई भी कोई इतनी famous नहीं है. Facebook. वो एक normal एक template होता है, कोई calendar type की app हो गई या कोई ऐसी वेट ट्रैकिंग की ऐप हो गई इस तरह की. बहुत से लोगों का ये सवाल था कि हु इज इन योर डीपी, एवरीवेयर सेम, ये बच्चा कौन है, इस बच्चे की तस्वीरें क्यों लग रही हैं, बहुत आवाम को परेशानी है, जरा आप क्लियर करें ये बच्चा है कौन. ये बच्चा मैं हूँ बच्चा. और मेरे पास कोई अंधे है सीरियसली, लोगों को क्या लग रहा था किसी रैंडम बच्चे की तस्वीर लगा दी इरफान. मैं हूँ, मैं, मेरी फोटो लगाता है इरफान. Does Irfan bhai ever get worried about future? The rapper, I think he's talking about. कभी परेशानी हुई तो उसके बारे में. नहीं, सही है, वो अपना काम कर रहा है. कभी उसने भी belongs to the streets. Yeah. Where do you see media sciences going in the next, career advice bahut maang rahe log, in the next 10 years, should youngsters go in this field? Batao. I think agar main to kabhi film school gaya nahi hu aur ye corona mein jo education system hamara expose hua hai na, is pe aap zarur baat kijiyega, is pe aap zarur ek episode is pe kijiyega. Lekin mujhe lagta hai ki agar aap film school jate hain to aapko बहुत सारी एक्सेस मिल जाती है, इक्विपमेंट हो गया या बहुत सारे एक्सपीरियंस लोग हो गए जो आपको नॉर्मली इंटरनेट से सीखने में नहीं मिलती. बट इफ यू आर टॉकिंग अबाउट टेक्निकल स्किल्स तो वो आप घर बैठे सीख सकते हैं, उसके लिए आपको बहुत ज्यादा पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है. आमना इज आस्किंग, आर यू हैप्पी, आर यू रिलैक्स्ड, आपके डिप्रेशन इश्यूज सॉल्व हुए एंड लॉस्ट ऑफ लव, लॉस्ट लॉट्स. बिल्कुल गुम हो गए इधर. हाँ, मुझे मैंने जब वो वीडियो बनाई जानबूझ के, आई डिड नॉट यूज द वर्ड डिप्रेशन, दैट वाज अ वेरी कॉन्शियस चॉइस. लेकिन आई थिंक मुझे कोफ्त होती थी, मुझे जब भी कोई पब्लिक में पहचान ले, मेरे दिल में ख्याल आता था कि यार मत पहचाने मुझे, मुझे इनविजिबल कर दो, मुझे फेम नहीं चाहिए, मुझे अजीब गुड. इज नेट फकिंग अप जस्ट फॉर मी और फॉर एवरीवन? So you said that you didn't want to be famous, you didn't want to be recognized in public. मुझे जो फीलिंग आने लगी थी ना कि मेरी दुनिया यही है और मैं यूट्यूब के बस यही मेरी सारी एग्जिस्टेंस है, उससे जब मैं दूर हुआ तो मुझे समझ में आया कि इट्स जस्ट अ पार्ट ऑफ माय लाइफ एंड इट शुड नॉट बी मोर देन दैट. अच्छा, अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस अबाउट योर बाइक, व्हेन आर यू गोइंग टू बाय योर नेक्स्ट सुपर बाइक, व्हिच वन प्लीज डू आस्क, समवन वाज आल्सो आस्किंग के बेस्ट मेमोरी विद योर बाइक, क्या सीन है बड़ी चलाई थी स्टार्ट हो गई थी बाइक. बाइक का सीन ये है कि जब से नया पाकिस्तान आया है ना दुनिया में, तो बाइक्स की इंपोर्ट्स काफी रिस्ट्रिक्ट हो गई हैं. अच्छा, क्योंकि वो रिस्ट्रिक्शंस काफी लग गए हैं तो बाइक्स की प्राइसेस महंगी हो गई हैं, कोई ज्यादा लोग बाइक्स मंगा नहीं रहे हैं, तो बाइक सुपर बाइक्स की जो मार्केट थी वो काफी खराब हो गई है उससे. मैंने सही टाइम पे अपनी बाइक बेच दी, अगर मैं थोड़े महीने भी और बाइक रखता तो वो बिकना बहुत मुश्किल हो जाती बाइक. तो अगर हालात बेहतर होते हैं और अगर मैं कभी मलीरगंज के बाहर शिफ्ट होता हूँ तो I would love to buy another super bike, maybe BMW S1000.
और एच टू. फिर व्हाट वुड यू प्रेफर, पीसी और PS5? आर यू हाइप्ड फॉर GTA 6? लाफिंग क्राइंग इमोजी. इसमें इतने हंसने की क्या बात थी, चलो. मुझे सूनर और लेटर पीसी तो बनाना पड़ेगा ही, वो मुझे अभी रियलाइज हुआ है. तुम अभी स्ट्रीम कैसे कर रहे हो? मैं बहुत जुगाड़ों से मैकबुक से स्ट्रीम कर रहा था और PS4 से खेल रहा था. तो आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू PS5. और मुझे जो जो समझ में आया है, जितना भी मैंने गेमिंग सीन फॉलो किया है, वो ये समझ में आया है कि पीपल रियली वॉन्ट टू वॉच यू स्ट्रीम द गेम्स दैट दे प्ले देमसेल्व्स. उनको पता होती हैं उसकी चीजें. सो आई थिंक फॉर एनी स्ट्रीमर इट इज वाइटल टू स्ट्रीम PUBG ऑल्सो. तो उसमें भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बिकॉज आई हैव ओनली प्लेड इट वंस बट PUBG इज गॉन. इट्स टाइम टू गेट ऑन वॉरजोन राइट नाउ. वॉरजोन कौन सा वाला? फोन वाला? कॉल ऑफ ड्यूटी वाला? नहीं नहीं, PS4 पे. हर बंदे के पास PS4 नहीं है ना, ये मेरा पॉइंट है. अच्छा, कॉल ऑफ ड्यूटी भी फोन पे है वैसे, उस पे खेलते थे. पर हां, फोन पे PUBG है. ओके ओके. नेक्स्ट कोलैबोरेशन प्लान विद इंडियन MSK व्लॉग खत्री नसरुल्ला. खत्रीना, जब ये लॉकडाउन खुलेगा तो फिर कोई प्लानिंग होगी. अच्छा. अभी फिलहाल के लिए तो कुछ भी नहीं कर सकते. अकॉर्डिंग टू यू फिल्म मेकर्स के लिए कौन सा प्लेटफॉर्म बेस्ट है फॉर पोर्टफोलियोज, शो रील? वीमियो. या या वीमियो को देखता नहीं. अच्छा, शो रील आई गेस. हु इज जुनेज? अच्छा, सेम पर्सन, सैफ कुरैशी. और कुरैशी सैफ, हु नोस. दो सवाल हैं इनके. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन इंडियन यूट्यूबर्स एंड पाकिस्तानी यूट्यूबर्स, एंड हु आर योर फेवरेट इंडियन यूट्यूबर्स? आई थिंक इंडियन यूट्यूबर्स में और पाकिस्तानी में फर्क ये है कि उनको उनकी बहुत बड़ी मार्केट है, सबसे पहली बात तो ये है. तो उनको और यूट्यूब की वहाँ पे सपोर्ट ज्यादा है, फीचर्स ज्यादा है, ये सारी चीजें भी हैं अपनी जगह. लेकिन उनकी जब आवाम एक्सपैंड होना शुरू हुई ना, तो उधर इंटरनेट का जो शऊर है कि ये व्लॉगिंग होती क्या है, व्हाट इज द पॉइंट ऑफ इट, और ये सारी चीजें थोड़ी समझ में आ गई हैं. हमारे यहाँ अभी तक यही है कि अगर हमारे यहाँ यूट्यूब काफी ज्यादा जगहों पे सिर्फ इसलिए खुलता है ताकि हम गाने सुन सकें, इसके अलावा यूट्यूब का कोई या खबरें देख सकें. तो एक ये डिफरेंस है. बाकी माई फेवरेट इंडियन यूट्यूबर्स आर MSK, जाकिर खान. आई रियली लाइक तन्मय भट्ट. तन्मय भट्ट केसी नाइस्टार्ट के बाद अगर मुझे किसी भी यूट्यूबर से वो फीलिंग आई है ना, कि वो कम्युनिटी वाली वाइब जो उसने उसकी, इट फील्स लाइक ही हैज नॉट क्रॉस द मिलियन, बट उसकी पूरी कम्युनिटी ने एक साथ मिलियन सब्सक्राइबर्स रीच किए हैं, दे आर ऑल इन दिस टुगेदर, वो वाली फील मुझे तन्मय भट्ट की स्ट्रीम देख के आती थी. तो तन्मय भट्ट, MSK, जाकिर खान, बियर बाइसेप्स, एक उनके टेक रिव्यूअर हैं श्लोक, आई फॉरगॉट, टेक बर्नर उनके चैनल का नाम है. दीज आर अ फ्यू यूट्यूबर्स दैट आई रियली लाइक. हेल मिस्टर्स 96 का सवाल, व्हिच इज वेरी रेलेवेंट फॉर दिस पॉडकास्ट आई गेस. हाउ डू इरफान जुनेजो कट हिमसेल्फ आउट ऑफ एन ऑकवर्ड सिचुएशन और एक्सट्रीमली बोरिंग अंकल्स टॉक? बस वो ही एक सिंपल सा वो है कि ओके फिर ठीक है जी. Can I mention my favorite Indian YouTubers? Yeah, sure. You guys can also check out. His channel is called Headbangers Kitchen. Ali, shayad tumne dekha ho. I've seen it too. He does look like Ali Abbasi actually. He does desi keto recipes wagera and like healthy recipes. He's cool. Good guy. Headbangers Kitchen. Ahmad Raja. Ek aur channel hai. फूड का, वो मैं आई थिंक वो इंडियन ही है. उसका नाम है बांग्लार रन्ना घोर. और ये मैं इसलिए देखता हूँ क्योंकि मुझे खाने बनाने में तो इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन दे मेक इट लुक वेरी नाइस. तो ये मैंने रिसेंटली फॉलो करना शुरू किया. अच्छा, अमाद राजा का सवाल, बड़ा डीप सवाल. विल इरफान डू इट ऑल ओवर अगेन नोइंग व्हाट ही नोज नाउ? Follow up question. Also, Rizwan bhai, kudos on starting running. Rizwan bhai, kudos. Thank you. I'm only running like 500 meter. So yeah, but kudos to le liya. Ajay Irfan, will you do it all over again, knowing what he knows? Yes, of course, I will do it all over again.
100 टाइम्स, लेकिन आई विल डू अ लॉट ऑफ थिंग्स क्वाइट डिफरेंटली। तो सामा शाह का बड़ा एक खौफनाक सा सवाल, हाउ इरफान हैंडल हिज फैंस इफ ही इज सराउंडेड विद देम। ये किडनैपिंग का प्लान बना रहा है ये बंदा। अगर हमने आपको घेराव में ले लिया तो आप कैसे बचेंगे? मुझे बस जब भी ये घेराव वाली सिचुएशन होती है तो एवरीबॉडी वांट्स अ पिक्चर, तो मैं पिक्चर खिंचवा खिंचवा के गुजर जाता हूँ। ब्रो जब तुम मीटअप वगैरह करते हो, समवन वाज आल्सो आस्किंग व्हेन द नेक्स्ट मीटअप इज गोइंग टू बी, डू यू हैव टू गेट लाइक स्कॉर्टी वगैरह? यस या स्कॉर्टी, बिकॉज़ देयर आर अ लॉट ऑफ फीमेल्स देयर। और जब नॉर्मल मैं अगर बात कर रहा हूँ ना, मैं मेरे मीटअप्स का यूजुअली वो ये होता है कि मैं लोगों को बोलता हूँ कि लेट मी जस्ट फर्स्ट टॉक टू यू एंड देन आई प्रॉमिस यू आई विल टेक अ सेल्फी विद एवरीवन। ये मैं देख के बोलता हूँ कि लोग कितने मैं यही पूछने वाला था। 5000 लेकिन अभी तक मैंने लास्ट जो टू मीटअप्स किए हैं उनमें मैं मैनेज कर पाया, लगे एक दो, लेकिन मैं एक दो घंटे तक लेता रहा मेरा वो हाथ ही यूं होना। तो जब वो सेल्फीज वाला टाइम आता है ना, तो फिर लाइन बनवाने के लिए या क्राउड कंट्रोल करने के लिए, या अगर किसी को नहीं लेनी सेल्फी, उसको घर जाना है, तो उसके लिए यू डू नीड सिक्योरिटी। यार अभी भी क्या लोग ऑटोग्राफ मांगते हैं इस जमाने में? ऑटोग्राफ मांगते हैं, बहुत कम होते हैं, लेकिन बहुत अच्छा लगता है वो, बहुत ही कोई। Yeah. And a lot of people ask for my autographs on their cell phone covers. Yeah. Oh, nice. That's cool. Yeah. Nail Haseeb, I don't know if that's how you say his name, but Rizwan, you might also want to answer this. So Khail, I think, has already answered this question. Does Irfan know you guys only use him for cloud? Yeah, we do. I think we're pretty. Yeah. I know. मतलब क्या बोल सकते हैं, we use everyone for cloud, like Momina and Shazad show, like everyone. It's an interview. Yeah, मैं ये लोगों की confusion दूर कर देता हूँ। Yeah, these guys supported me when their cloud was much bigger than mine. So I'll always remember that. So are you doing this because you feel like you're in debt? Like you owe us this? Is this why? कब तक करोगे तुम ये? है एक दिन तो तुमने बोलना है नोट अली अब्बासी। यार I do it because अगर अली अब्बासी मुझे 6 महीने में एक दफा बोलता है तो वो मैं इतना बिजी नहीं हूँ कि मैं नहीं कर सकूँ। और दूसरी बात यह है कि योर पॉडकास्ट इज द ओनली पॉडकास्ट जहाँ पे आई कैन से वट एवर आई वॉन्ट, और उसके बाद मुझे 3 दिन बाद अली का एक टेक्स्ट आएगा, ब्रो ये वाला पार्ट मैंने काट दिया, ये सही नहीं था, बाकी पॉडकास्ट में यही हेडलाइन टाइटल होता पॉडकास्ट इरफान सेड दिस। इस बार दो दफा ब्लर भी करना पड़ेगा। आज ही मैं इसकी Q&A वीडियो देख रहा था ऑब्वियसली बिफोर दिस, एंड उसमें पीपल वर आस्किंग लाइक दे आस्क्ड अस के why don't you have your wife in your videos, ये वो। भाई ने इतनी सारी बात की कि मैं अपनी पर्सनल लाइफ को सेपरेट रख रहा हूँ, ये वो पूरी वीडियो में बार बार मुझे आई हैव टू लर्न के ब्लर करते कैसे हैं। मुझे तो नहीं आता। स्क्रीन या समथिंग पुट अ लाइक स्टिकर ऑन द स्क्रीन। ओके श्योर। व्हाट एडवाइस वुड यू गिव टू योर 20 ईयर सेल्फ हिबा समथिंग 99? आई गेस हिबा इज 20 ईयर्स ओल्ड देन दैट मींस। हिबा से तो ये रेलेवेंट नहीं होगी, आई एम सॉरी, लेकिन मैं ये एडवाइस देता कि स्टार्ट यूट्यूब मच अर्लियर। एक यू नो आई वाज थिंकिंग दैट आई हैव बीन यूजिंग स्काइप फॉर व्हाट 12 इयर्स, और कभी पहले ही ये शुरू कर लिया होता ये वाला काम भी। आई डोंट नो। या फवाज इज अ छोटू सा बच्चा हु वाज वेरी हैप्पी व्हेन वी अपलोडेड शहजाद की वीडियो, एंड देन एक थीम उससे रिलेटेड ही आई गेस एक सवाल आया, हाउ टू इग्नोर पीपल जो आपका मजाक बना रहे होते हैं जब आप कभी व्लॉगिंग कर रहे होते हो, तो सैड फेस कोई आप टू वर्ड्स देना चाहेंगे? आई थिंक फियर ऑफ पब्लिक व्लॉगिंग कभी भी खत्म नहीं होता आपका, मुझे आज भी होता है, अगर सामने कैमरा लेके खड़ा हूँ तो मुझे भी थोड़ा वियर्ड लगेगा, लेकिन मैं एक टनल विजन कर लेता हूँ, लेंस में फुल घूर के देखता हूँ कि मुझे रियलाइज नहीं होता कि आगे पीछे क्या हो रहा है, तो ये चीज़ है। बाकी यू विल लर्न, यू विल हैव टू लर्न टू
ignore other people's opinions. And if it bothers you so much on the internet, then you can just stop reading comments. Yeah. एक सवाल जो कि मुझे बड़ा मजे का लगा है शाहजेब साहू का, इज हिज एल्डरस्ट ब्रदर अ पॉलिटिशियन? नो. व्हाट? या पीपल आर आस्किंग दिस एंड देन आल्सो आई थिंक शाहजेब ने कही एक और सवाल था कि डज ही कम फ्रॉम अ पॉलिटिकल फैमिली, बता दें बता दें. नहीं आई डोंट रियली कम फ्रॉम अ पॉलिटिकल फैमिली, लेकिन आई डू कम, जो मेरी पैटर्नल साइड है वो उधर जमींदारी और एग्रीकल्चरिस्टिंग होती है. एग्रीकल्चरिस्टिंग, या दैट्स आई थिंक ऑफिशियल टर्म उसकी है. अच्छा किसी और का ये भी सवाल था कि एनी प्लान्स टू कम. यूट्यूब वीडियो नेम इरफान जुनेजो इज अ फार्मर. कोई ये भी पूछ रहा था कि आपके सियासत में आने के कोई प्लान्स हैं या नहीं, बता दो बस. इलेक्शन, आई डोंट नो मैन. जिस तरह का मुझे नहीं लगता मैं सर्वाइव कर पाऊंगा, हमसे ना हो पाएगा. उस्मान, उस्मान गुनर हैड अ क्वेश्चन. रिजवान ब्रो, उस्मान इज माय ब्रदर इन लॉ. Yeah. And he had a question for Irfan Junaid. He's recently started watching our podcast again. So apparently Usman has played football with you back in the day. So many people have played football with him. Yeah. Everyone in Karachi. Imad, our friend Imad has played football. Imad Wajahat. Wow. Yeah. Chaji so also. Chaji Usman also was asking like, what is your best and worst memory of your football days? My best memory is that रमजान में कराची में टूर्नामेंट होता था, वो बहुत ही प्रेस्टीजियस था, ऑल कराची, कराची यूनाइटेड रमजान फुटबॉल टूर्नामेंट, एंड इट वाज इन इब्राहिम हैदरी कोरंगी, और फाइनल था हम लोगों का टीम से जिसका नाम था अल शहबाज कोरंगी, तो एक किस्म के होम टीम. एंड आई वॉक इन टू द स्टेडियम, और स्टेडियम में प्रॉपर स्टैंड हैं, वो फुल भरे हुए हैं, चारों तरफ दीवारें हैं, दीवारों के ऊपर लोग बैठे हुए हैं, छतों पे लोग खड़े हुए हैं, आप चारों तरफ सिर्फ बंदे नजर आ रहे हैं, आपको और कुछ नहीं नजर आ रहा. और वो मैच था फाइनल, वो पेनल्टी शूट आउट पे गया था, हम जीत गए थे. तो एक बंदा मेरे पास आया मैच के बाद, मुझे बोलता है कि आई वॉज ऑल्सो द मैन ऑफ द टूर्नामेंट. तो yeah. एक बंदा मेरे पास आया, बोलता है यार तुम्हारे साथ तुम्हारी माँ का दुआ है, तुम बड़ा अच्छा खेलता है. तो दैट इज वन ऑफ द मोस्ट मेमोरेबल नाइट्स इन फुटबॉल दैट आई हैव हैड. उसके अलावा आई थॉट दैट वाज गोइंग समवेयर एल्स. वो हां, आई टेल यू व्हेयर इट वाज गोइंग, अनदर इन अनदर स्टोरी. बताओ बताओ. वर्स्ट मेमोरी ये है कि द फर्स्ट टाइम माय शोल्डर डिसलोकेटेड इन अ मैच, तो मुझे लगा कि भाई अब नहीं हो पाएगा. There was another story from ye Karachi United. I don't know if this is true or not, but we were in Lahari ke andar match tha, and obviously home team, home crowd. Or I think Karachi United, Irfan, you weren't in Karachi United, right? No. हाँ, तो Rovers FC I think was your team. Yeah, पिटे थे Karachi United वाले, ये story है. Yes. Yes. Is this? वो Karachi, वो Lahari नहीं था, वो Civil Hospital के पीछे ground है KMC. अच्छा. और वो पिटे इस तरह थे कि सामने वाली टीम ने स्टेडियम का गेट बंद कर दिया था और फिर लड़के. क्योंकि कराची यूनाइटेड वन द मैच, कूट दिया उनको कि क्यों जीते. What the fuck? ये मुझे नहीं पता, ये मुझे ये स्टोरी नहीं पता, लेकिन पिटाई वाली बात मुझे पता. सर बेचारे मेरे बच्चे. फक्ड अप ब्रो. आई मीन ये होता है, ये कॉमन है वैसे, ये कोई इतना अनकॉमन नहीं है. मैंने देखा है कि कराची का जो फुटबॉल सीन है उसमें रेफ प्लेयर ने थप्पड़ मार दिया है, ये मैंने अपनी आंखों से दो तीन दफा देखा. दो तीन दफा मैंने देखा. ये तो फुटबॉल का फीचर है कराची में. पीपल आर आस्किंग पॉडकास्ट का, डू वी एक्सेप्ट पॉडकास्ट वीडियोस. एक्सपेक्ट को उन्होंने एक्सेप्ट कर दिया. डू वी एक्सेप्ट पॉडकास्ट वीडियोस फ्रॉम इरफान जुनेजो ऑन हिज न्यू चैनल जुनेजो 2.0? This is फिलहाल तो मेरा अभी फिलहाल मेरा तो भी प्लान नहीं है पॉडकास्ट बनाने का. आई डू प्लान टू मेक अ फ्यू स्टोरी टाइम वीडियोस एंड सी कि उसका क्या रिएक्शन आता है, इफ आई एंजॉय मेकिंग देम और नॉट. लेकिन पॉडकास्ट के अंदर जो मुझे मसला लगता है, ये लगता है कि गेस्ट को बुलाना
टू हैव अ न्यू गेस्ट फॉर एवरी एपिसोड या वो मुझे बहुत मुश्किल लगता है. हाउ टू सेट द प्राइस ऑफ योर आर्ट, ये भी लोग पूछ रहे थे. आप अपनी प्राइस बढ़ाते रहें जब तक आपको इतना काम मिले जितने में जितना आप खुशी खुशी मैनेज कर सकें, आप ओवरबर्डन फील ना करें. जब तक आपकी प्राइस जब तक आगे ऑफर्स आती जा रही हैं इसका मतलब योर प्राइस इज लोअर देन व्हाट यू कैन चार्ज. वो जो है लॉट ऑफ पीपल आर आस्किंग डू यू, अच्छा आई वांट टू आस्क क्वेश्चंस अबाउट द क्वेश्चंस यू गॉट. जब हमने क्यू एंड ए की दरख्वास्त पेश की, बाहर कुत्ते भौंक रहे हैं, बहुत लोगों का सवाल ऐसे थे कि आज तक कितने पैसे कमाए हैं और पर वीडियो कितने पैसे कमाते हैं और यूट्यूब में ज़्यादा पैसे हैं या टिकटॉक में ज़्यादा पैसे. डू यू गेट दीज क्वेश्चन रेगुलरली? या आई डू गेट देम क्वाइट रेगुलरली कि कितना कमा लेते हो. और यूट्यूब का तो मैं आपको सीन बता देता हूँ एक. You don't have to answer this, by the way. मैं ऐसे ही पूछ रहा हूँ. नहीं नहीं, आपको सही नहीं लगे तो आप काट दीजिएगा. Okay. But I think YouTube, I think per ये हिलता जुलता रहता है, लेकिन per million views I make around 100 to $250. That's average. और Epidemic Sound का मैं ambassador हूँ, तो every time somebody signs up through my link, I get a certain amount of money. I have made more money on Epidemic Sound than YouTube. इतना खराब पे आउट है पाकिस्तान में YouTube का. अच्छा तो अगर तुम्हारे मिलियन व्यूज पाकिस्तानी, मिलियन व्यूज अमेरिकन होते तो बहुत ज्यादा पैसे होते. एटलीस्ट 2000, मैक्सिमम 7000. I think that's it. We also asked the questions that we didn't want to ask. People were asking कि आपके बच्चे कब होंगे. इसका जवाब हमारी Instagram story पे था, अगर आपने देख लिया तो देख लिया. Does Irfan bhai ever get worried about the future? Next collaboration, what keeps you? Someone was asking ki gear kab lete hain jab paise aa jaye ya koi aur. Ye mujhe acha sawal laga, gear upgrade kab kare jaise hi paise aa jaye. Nahi koi, jaise hi aapki body taiyar ho koi special favors karne ke liye tab aap upgrade kare. Paise thodi chalte hain market mein, paise kaun leta hai. Oh, so a lot of people are asking when would part 2 of the Karachi burger story come out? As soon as the lockdown ends. Lockdown nahi, matlab the virus is under control. Yeah, वैसे by far that was my favorite video of yours, man. That was very good. That was so fucking amazing. Man, this was the video that I showed people who were not aware of you. Like UAE mein main koi naye logon se mila and they didn't know about Irfan Junejo, and this was the video I was showing everyone. It's like, bro, scenes. Oh no, no, don't say it. don't say it. This is the kind of content that I want to make. Yeah. It's very nice. Inshallah Netflix pe bhi aap aa jayenge isi tarike se na. Street food Karachi. Yaar kitna kamal ka scene hoga na. Like yeah. Fucking Junaid to make something for Netflix. Yeah. Fuck man. That would be so amazing. Well, bas acha bas come on, niche. Inshallah. You know, like so many people are doing this from India. Or yeah. I know man. मैंने जब वो करण जौहर की मूवी देखी थी ना रेस ऑन नेटफ्लिक्स, तो मुझे बहुत उम्मीद मिली थी कि फिर मैं भी आ जाऊंगा एक दिन, कोई बड़ी बात. A lot of people were asking how you stay so chill and calm and how does he stay so grounded and humble and how did he. कोई है जादू टोना है आपके पास chill रहने का? मैं कोई खास एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करता हूँ, ये लोगों का परसेप्शन है, क्योंकि लॉट ऑफ पीपल आल्सो से कि आप बड़े प्राउडी हैं. तो मैं बस आई डोंट डू एनीथिंग स्पेशल. आई डोंट नो, आई थिंक इट्स बीन हैज इट बीन 2 आवर्स, इट्स बीन 1.5 घंटा फॉर श्योर. थैंक यू वंस अगेन, इट्स बीन प्लेयर. इरफान, थैंक्स फॉर कमिंग टू द शो वंस अगेन. कोई ऐसा सवाल ऑडियंस का जो कि रह गया हो? Two words for some content creator, is tarah I could seen, yeah, are we good to go? I think koi aisi cheez to hai nahi. Agar content creator specially ke liye aap pooch rahe hain two words, to two words yahi hai ki just as arrogant as it sounds,
जस्ट मेक स्टफ दैट मेक्स यू हैप्पी, बाकी सब चीजों को आप कटा दें वरना आपकी हालत मेरे जैसी हो जाएगी. ओह नो डाउन एंडिंग. बहुत सारे सवाल, जस्ट फॉलोइंग अप ऑन दैट, बहुत सारे सवाल ऐसे थे कि फॉलोइंग कैसे बढ़ाएं और फॉलोअर्स नहीं बढ़ रहे और ये वो व्लॉगिंग का फ्यूचर क्या है. विच मेक्स मी थिंक अ लॉट ऑफ पीपल आर जस्ट डूइंग यूट्यूब ताकि मशहूर हो जाएं और पैसे आ जाएं. एंड आई थिंक दैट इज़ नॉट एवर रियली गोइंग टू वर्क आउट इन टर्म, क्योंकि इफ़ यू नॉट मेकिंग स्टफ दैट यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन एंड यू जस्ट डूइंग इट ताकि कभी मशहूर हो जाओ किसी और को फॉलो करके या कॉपी करके, तो आई थिंक वो बात दिख जाती है काम में. आई थिंक आई ऑल्सो स्टार्टेड यूट्यूब जब यूट्यूब का पार्टनर प्रोग्राम लॉन्च हुआ था पाकिस्तान में. तो कोई बुरी बात नहीं है अगर आप ऐसे बनाना चाहते हैं, लेकिन फिर आप बहुत जल्दी, अगर दैट इज योर ओनली मोटिवेशन तो फिर आप हर चीज करेंगे बस व्यूज आ जाएं. और फिर आप यू वॉन्ट बी ऑनेस्ट विद योर वर्क. अगेन आई फील काइंड ऑफ वियर्ड आस्किंग जुनेजो दिस क्वेश्चन गिवन हिज story, at least that has developed this year, where he's doing something totally different now, which is not based on views, or as in not primarily ke mujhe bas subscribers or viewers chahiye. He's broken away from the whole fame thing and he's doing something that makes him happy now. So I don't know, man, that's a really tone deaf question situation from people. I don't get it. Pata hai followers kaise badhaye. A lot of people keep asking me ke yaar मिलियन ही कर लेते क्यों छोड़ दिया, मिलियन लेते इतना तो गरीब आ गए थे. हाँ, मतलब इन्होंने कुछ ना पढ़ा सुना देखा है अबाउट व्हाटएवर यू हैव बीन टॉकिंग अबाउट फॉर द लास्ट फ्यू वीडियोस, बट चलो आई गेस एवरीवन कांट सी एवरीथिंग. ओह अच्छा, दैट्स द फर्स्ट टाइम आई थिंक रिजवान हैज एंडेड ऑन अ नाइस नोट. यूजुअली तो ऐसा होता है ये साले हराम सेंसर. इरफान, वेयर कैन पीपल फाइंड यू ऑनलाइन? मेरा एक YouTube चैनल है इरफान जुनेजो, जहाँ पे आप मेरी पूरी कहानी देख सकते हैं आज तक जो भी हुआ है पिछले 3 सालों में. There's another channel, जुनेजो 2.0, उसको प्लीज तभी देखिएगा जब आपने पहले चैनल की सारी वीडियोस देख ली हो इन ऑर्डर. एंड आई एम ऑन इंस्टाग्राम इरफान जुनेजो एंड आई एम ऑन ट्विटर इरफान जुनेजो, बट आई एम नॉट एक्टिव देयर, तो उधर आप मत देखिए. Because Twitter is a dark and scary place. Speaking of dark and scary places, I'm at the mall upper. That's Rizwan Pehlwan. That's Zarkhil Seven Khan. We're TPR Pod. Thank you for listening. Thank you again, Irfan, for coming. I think 6 months baad hum phir aapko exploit karenge. But autobiography jab banegi na, to I think you just put all these together and ek film aa jayega. Thanks everyone for watching. Thanks for listening. We will stop recording now. Aur phir hum gossip wali baatein iske baad karenge. Good afternoon. Yeah.